अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं रेमेडी बता रही हूँ खांसी के लिए और रेशा जो अक्सर गले में गिर रहा होता है, बलगम, इसके लिए। और अक्सर रात में खांसी शुरू हो जाती है, इसके लिए फ़ायदेमंद है। तो ये है 18 लौंग है, 1 टेबलस्पून सौंफ है, और ये हरी वाली इलायची, छोटी इलायची, इसके दाने आपने निकाल लेने। ये भी 18 लेना है, गिन कर आप ले लें। और काली मिर्च, ये भी 18 है, इसे गिन लीजिएगा। और मिश्री है थोड़ा सा। इन सारी चीज़ों को पीस लेना है, पीस कर इसकी फक्की बना लें। अभी मैं इसे पीस लेती हूँ, पाउडर बना लूँगी। ये देखिए, मैंने इसे पाउडर बना लिया है। इसे आपने खाना खाने के बाद आधी चाय की चम्मच, इससे भी थोड़ा सा कम कर लें, या आधी चाय की चम्मच ले लें और मुंह में रखकर चूसते रहें। पानी ना पिए, मुंह में रखे रहें और चूसते रहें थोड़ी देर तक। इससे आपकी खांसी में बहुत आराम आएगी। आप लोग ज़रूर इसे इस्तेमाल करें। आजकल हर घर में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हो रहा है, तो इसे आप लोग ज़रूर बनाएं और घर में बना कर रख लें। बच्चों को भी दें, बच्चों को दें तो थोड़ा सा, और इसे शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि हर कोई इसे बना कर रख ले, दूसरों को भी फ़ायदा पहुंच सके। लाइक और शेयर ज़रूर करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।